हेलो मिस्टर अभिजीत जी, आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपका फोन की घंटी बज रहा है। योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मिस्टर अभिजीत जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपको।